अरे बाप रे बाप दोस्तों, यह बुरा आदमी इस नन्ही बिल्ली को इंजेक्शन लगा देता है, जिससे नन्ही बिल्ली के शरीर पर बहुत सारे छाले निकल आते हैं। शीशे में खुद को देखकर नन्ही बिल्ली जोर जोर से रोने लगती है। तभी वहाँ उसके पापा आ जाते हैं। नन्ही बिल्ली के पापा उस बुरे आदमी को खूब मारते हैं, क्योंकि नन्ही बिल्ली के पापा एक फौजी होती है। फिर वह मुन्नी को उठाकर अस्पताल ले जाते हैं, जहाँ अस्पताल में डॉक्टर चिमटी से एक एक करके सारे छाले निकालने लगते हैं और मुन्ना दर्द से जोर जोर से रोने लगता है। लेकिन दोस्तों, आपने अब तक मुन्ना को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज मुन्ना को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और कमेंट में अपना प्यार